बिल्कुल फ्रेश। और कितनी डीप है जी, ये तकरीबन मेरे ख्याल से 1.5-2 फुट बन रही है। आगे सुनसान एरिया है, रीछ है, चीता है, खतरा है। मतलब ये कि खतरा मोल लेना सही बात नहीं है। अगर ज़िंदगी हो तो बंदा दोबारा आ सकता है, ये गवर्नमेंट की तरफ से है। अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग फ्रॉम शरान। इस वक्त जी सुबह के तकरीबन 8 बज रहे हैं और यहाँ पे जो है टेम्परेचर तकरीबन 2 डिग्री के आसपास है, काफ़ी ठंड है। तो अब इंशाल्लाह हमारा प्लान है कि सिरी पाई के लिए कुछ टाइम तक निकलते हैं। नाश्ता वगैरह का तो मूड नहीं हो रहा इतना ख़ास कोई। यहाँ से जो है थोड़ा सा बस ये आग के पास जी मैं बैठा हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा जो है अपने आप को हीटअप करते हैं, फिर इंशाल्लाह निकलते हैं आगे। वहाँ पे अगर आपको मैं सामने पहाड़ों का व्यू दिखाऊं तो माशाल्लाह भाई बहुत खूबसूरत व्यू यहाँ से आ रहा है। ये देखें माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, सिरी पाई के लिए हाइकिंग हमने शुरू कर दी है। वेदर यहाँ पे काफ़ी ठंडा हुआ है। सुबह उठा तो मुझे जो है ज़ुकाम हुआ था और अब माशाल्लाह जो है सामान भी हम अपने साथ लाए थे, रूम में रख भी नहीं सकते थे तो सामान भी साथ लेके जा रहे हैं। एक एक्सपीडिशन होने वाली है हैवी किस्म की। साथ अगर आपको माशाल्लाह सामने का व्यू दिखाएं तो खूबसूरत ज़बरदस्त पहाड़ों पे बर्फ़ क्या खूबसूरती कर रही है भाई। चलें जी बिस्मिल्लाह करके हम लोग चाय बनाते हैं। ये होटल में भाई थे और काम कर रहे थे, मैंने कहा मुझे दे दें चाय, मैं बना लेता हूँ, आप अपने काम करें। तो यहाँ पे भी हमारे कोई 10 एक मिनट लग जाने हैं भाई। अच्छा जी, ये देखें चाय बन गई है हमारी, उबल गई है। देव शेफ बना रहे हैं, टेस्ट चेक करते हैं भाई के हाथ का। ओ हो। मैंने तकरीबन इसमें कोई एक एक चम्मच से ज़्यादा पत्ती डाल दी और यहाँ पे देखें वो कलर उस तरह की नहीं पकड़ रही, दूसरा उस तरह का उबाल भी सही से नहीं आ रहा, ये डाल दी। क्योंकि यहाँ पे वेदर ऐसा है और पता नहीं इनकी पत्ती इस तरह की है ना, तो वो ज़्यादा डालनी पड़ती है। चलें जी, चाय हमारी रेडी है माशाल्लाह। हुज़ैमा भाई कैसी चाय है? मजा आ गया। चाय का सिप लेते हैं। चलें जी बिस्मिल्लाह करते हैं। माशाल्लाह ज़बरदस्त तैयब की हाथ के चाय भाई, कल मज़ा की ही आ चाय का जाता है। टेस्ट बताएं और आज की चाय का। कल की चाय कल जो को हमने होटल कल में जो पी थी। चाय पी थी वो तो पानी था, आज तैयब ने खुद ही चाय बनाई है। आज इंशाल्लाह फ्रेश होंगे हम, हाइकिंग का मज़ा आएगा इस चाय की वजह से। मियाँ जी सिरी पाई का ट्रैक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और वहाँ पे स्नो पड़ी हुई है। चाय पीती पीती जो है इस ट्रैक पे जाते हैं। ये है जी शुक्रान का जीप ट्रैक, आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना कीचड़ है। अगर ये ट्रैक साफ़ होता तो मैं अपनी बाइक को लाने की कोशिश करता यहाँ पे। यहाँ पे जो है मुझे एक स्टिक की भी नीड है, क्योंकि जो है मेरे जो है शूज़ हैं वो यहाँ पे स्लिप करेंगे और मुझे एक सपोर्ट चाहिए होगी। ये जी वो रोड देख रहे हैं आप, ये सामने नज़र आ रहा है, ये है मेन ट्रैक। और हम लोग ने जो है शॉर्टकट मारा यहाँ से ऊपर आए और अब यहाँ पे पहुँच गए रोड पे डायरेक्ट। मेरे पास जो है ऑलमोस्ट 20 kg का बैग है पीछे और मैं जो है अभी स्टार्टिंग में ही ऐसी शॉर्टकट्स ढूंढ रहा हूँ भाई, क्या बात है। जी जीप फंस गई है, यहाँ से जो है बिल्कुल स्लिप होके आई थी वहाँ से। तो देखें जी हमारे ट्रैक की फर्स्ट स्नो जो रोड पे हमें मिली है, ये स्नो देख सकते हैं आप, सॉफ्ट है लेकिन इतनी साफ़ नहीं है। यहाँ पे जो उन साइडों पे ज़्यादा पड़ी हुई है ना, यहाँ पे जो स्नो है ये काफ़ी सॉफ्ट स्नो है, बिल्कुल अनटच। हाथ के ट्रैक में जो है स्नो मिल रही है और ट्रैक के साइडों पे, और ट्रैक में जो है हमें ब्लैक आइस टाइप ये जमी हुई मिल रही है बर्फ़, तो ये ख़तरनाक है, स्लिप हो सकते हैं हम इससे। ट्रैक जो है इतना डिफ़िकल्ट नहीं है लेकिन ऑक्सीजन लेवल यहाँ पे भी डाउन है, जिस वजह से डिफ़िकल्ट हो रहा है। और साथ वेट भी माशाल्लाह लगाया है हमने। अच्छा, पहली बात ये कि हम तो बहुत सोच के आए थे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ होगी। वेदर देख कर आए थे, वेदर में बर्फ़ दिखा रहा था लेकिन
हो ही नहीं यहाँ पे। तो और दूसरी बात कि आप मेरा पेट समझ के ये ना समझना कि मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ। ये मैंने टोपियाँ वगैरह डाली हुई हैं। और हाइकिंग भी ठीक है, गुजारा कर रही है। कीचड़ बस थोड़ा तंग कर रहा है। बाकी ऊपर इंशाल्लाह देखते हैं कि बर्फ़ कैसी है, आपको भी दिखाते हैं। बहुत मज़ा आया हमें यहाँ पे अभी तक। तो ऊपर जाके अल्लाह करे पैसे वसूल हो जाए। जी हमारे साथ हैं जी सिराज भाई, ये यहाँ के लोकल हैं। इनसे हम जो है थोड़ी सी गाइडेंस लेंगे कि यहाँ पे ट्रैक को किस तरह करना चाहिए और किस वक्त आना चाहिए, किस वक्त नहीं आना चाहिए। जी सिराज भाई। जी वालेकुम सलाम जी, मेरा नाम सिराज है। मैं यहाँ शुभरान का रहने वाला हूँ। फिर में हम लोग तो लोकल है ना, हमारे लिए चलना तो बहुत आसान होता है। कहीं पे भी जंगल में भी घुस जाते हैं, इनसे भी निकल जाते हैं। अगर आप लोग नए आ रहे होते हैं, पहले तो आप कोशिश करें कि लोकल गाइड साथ में रखें। अगर वो नहीं है तो फिर तो आप मेन ट्रैक पे चलें जहाँ पे गाड़ियों की आमदरफ्त हो, क्योंकि उसमें आपके गाँव में निकल कोई ख़तरा नहीं होता। अगर वैसा नहीं करते आप, अगर शॉर्टकट लेते हैं तो फिर ऐसे रास्ते पे चलें जिस पे कि आपको कदमों के निशान मिलते हों, ताकि वो काफ़ी कदम लगे हों तो वो उस पर आप आसानी होती है कि रास्ते में सीधा सीधा चले जाते हैं। तो अभी हम आए हैं जैसे रास्ते से, तो इस पर कीचड़ है। तो अभी हम जाएंगे यहाँ से शॉर्टकट के ज़रिए। शॉर्टकट में हम ऐसा करेंगे कि यहाँ से जंगल जंगल में जो रास्ते छोटे बने हुए हैं उन पे जाएंगे। जैसे जीप ट्रैक पे अगर हमारे 40 मिनट लगते हैं, तो शॉर्टकट में हमारे लगेंगे 20 मिनट। तो इंशाल्लाह हम आगे फिर पॉइंट पे पहुँच के आपको दिखाते हैं कि हम किस तरह से पहुँचे और किस तरह का रास्ता था, वो रिव्यू भी आपको दिखाएंगे। बहुत शुक्रिया जी। अभी हम इनके साथ ही जा रहे हैं, ये किस्म के हमारे गाइड हैं। ये हमें ये वाला शॉर्टकट कोई लेके जाने लगे हैं। हम अकेले होते तो हम बिल्कुल भी यहाँ से ना जा सकते, क्योंकि हमें ये इस रास्ते का नहीं पता। लेकिन यहाँ पे रास्ते में सिराज भी हमें मिल गए हैं, ये हमें अभी गाइड करेंगे। आगे चल के इंशाल्लाह आपको और अपडेट देते हैं। ये ट्रैक जो है काफ़ी स्लिपरी है, यहाँ पे जो है पानी जो है जमा हुआ है और बहुत ख़तरनाक चीज़ है भाई ये। और इस टाइम जो है हम तकरीबन आधे रास्ते में पहुँचे हैं। काफ़ी ठंड है यहाँ पे भाई, ऑक्सीजन लेवल काफ़ी डाउन हो गया है। हाँ जी चाचू, नहीं इंशाल्लाह हाइकिंग करके जाएंगे। यहाँ से आगे और कितना रास्ता है? अभी तो काफ़ी आधा रास्ता है, आधी सरी का। अच्छा, तो पाए पे भी जाना हुआ तो वहाँ से आगे काफ़ी रास्ता है। हाँ सही है। तो यहाँ पे जो है घोड़े वगैरह इन्होंने खड़ी किए हैं कि अगर कोई जाना चाहे तो घोड़ों में भी जा सकता है। आप लोग कितना चार्ज कर रहे हैं घोड़े पे? 2500 2500 रुपये एक बंदे का आप चार्ज कर रहे हैं? जी, आना जाना। अच्छा अच्छा। तो ये देखें आप, गाइड लेके जाना है? नहीं हम खुद ही गाइड है इंशाल्लाह। नहीं इधर तक आगे भी ले जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जी, यहाँ पे सारे लोकल्स हैं। यहाँ पे हमारी जो है हेल्प करने के लिए खड़े हुए हैं। यहाँ पे उनके पास शूज़ वगैरह भी हैं। क्या है, अगर आपके पास अच्छे शूज़ नहीं हैं तो आप यहाँ से इन पे ले सकते हैं किराए पे। तकरीबन मेरे ख्याल से 150 रुपये का एक शूज़ देते हैं किराए पे। वो देखिए वहाँ पे भी शूज़ लगे हुए हैं। यहाँ पे सारे जो है घोड़े वगैरह खड़े हुए हैं। ये लोग जो है घोड़ों की ऑफ़र भी कराते हैं और जूते वगैरह भी। तो आधे रास्ते पे अगर आप थक जाते हैं तो आप घोड़े वगैरह यहाँ से करा सकते हैं, या तो आपके अगर जूते स्लिप हो रहे हैं तो यहाँ पे इनके पास काफ़ी अच्छी क्वांटिटी पड़ी हुई है, यहाँ से आप लोग ले सकते हैं। आधा ट्रैक हमने तकरीबन कर लिया है और ट्रैक आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है बर्फ़ के अंदर हम लोग ट्रैक कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत व्यू है, टोटली जो है स्नो ही स्नो। ये है कि रोड पे जो है थोड़ी साफ स्नो नहीं है, आगे जाके वो भी मिल जाएगी। लेकिन इस साइडों पे आपको दिखाऊं तो देखें बिल्कुल फ्रेश और कितनी डीप है जी। ये तकरीबन मेरे ख्याल से 1.5-2 फुट बन रही है। माशाल्लाह ज़बरदस्त भाई। अब यहाँ से जो है हम कोशिश करते हैं कि थोड़ी सी स्पीड लगाएं, क्योंकि भाई मेरे ख्याल से 11 बज गए और हमने आज ही पिंडी का प्लान किया कि वापस जाएंगे। तो वो भी इंशाल्लाह देखते हैं क्या तरतीब होती है। अभी थोड़ी सी स्पीड लगाते हैं। ये सीरी पहुंच गए हम और पाई टॉप के लिए 1 किलोमीटर का रास्ता है।
माशाल्लाह बर्फ़ ही बर्फ़ है भाई, हर जगह स्नो ही स्नो, खूबसूरत नज़ारे हैं, सुभान अल्लाह। यहाँ पे आते साथ ही आपको यहाँ पे कुछ स्टॉल्स लगे हुए मिलेंगे, वहाँ पे भी हैं, और यहाँ पे घोड़े शोड़े आराम कर रहे हैं। और इधर नीचे माशाल्लाह खूबसूरत मैदान यार, खूबसूरत माउंटेन देखें। अस्सलाम वालेकुम जी, आपको जो है आज एक बड़ी प्यारे जानवर से, परिंदे से मिलाने लगा हूँ। बहुत ही जी फ्रेंडली है, और इनके जो ओनर हैं उनसे इसका नाम वगैरह इसकी डिटेल पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? वालेकुम सलाम सर, ये कमाल खान है हमारा अच्छा, कमल खान है जी। तो कमल खान को ज़रा इधर पकड़ें, आ जा कमल खान। ये ले अच्छा सर, हमने लिया है नीचे से एबटाबाद से, अच्छा ये 30,000 रुपये का। अच्छा माशाल्लाह। ये भी बच्चा है। अच्छा ये भी बच्चा है भी माशाल्लाह काफ़ी फ्रेंडली है। हाँ, इसको ट्रेन किया जाता है, अच्छा, बिल्कुल आज़ाद छोड़ा हुआ है, ये उड़ता भी नहीं है अब। सीढ़ी आने के बाद जी वो है जी, आपको नज़र आ रहा होगा पाए, वहाँ पे वो रास्ता बंद है। अभी मेरा प्लान था कि मैं उधर जाऊँगा, लेकिन ये जो है चाचू ने हमें जो है मना किया है, कहते हैं कि भाई वहाँ पे नहीं जा सकते हैं। सर जी पाया एक्चुअली ये बर्फ़ की वजह से बंद है, आगे सुनसान एरिया है, रीछ है, चीता है, ख़तरा है। मतलब ये कि ख़तरा मोल लेना सही बात नहीं है, अगर ज़िंदगी हो तो बंदा दोबारा आ सकता है, ये गवर्नमेंट की तरफ से है। उसकी वजह ये है कि पिछले 1-2 साल में मरी में जो हादसा हुआ था ना, उसी वजह से हुआ था कि लोग सुन नहीं रहे थे, कितनी डेथें भी हुई थी। वो यही वजह है कि इंसान की अगर लाइफ है, ज़िंदगी है, तो दोबारा उसको उनको कर सकता है। ये बर्फ़ के 1-2 महीने के लिए बंद किया जाता है, ये गवर्नमेंट की तरफ से बाकायदा DPO के उसके ऑर्डर के नीचे। ठीक है, यहाँ से आगे जाना बिल्कुल मना है, यहाँ भी बर्फ़ है, वहाँ भी बर्फ़ है, लेकिन वहाँ जगह काफ़ी बड़ी है। पर यह है कि वहाँ ये मजबूरी है क्योंकि जगह दूर बहुत है, दूसरी बात ये ख़तरा भी है। लोगों को तो 11 अप्रैल के बाद आना चाहिए ऊपर पाए के लिए, यहाँ तक तो हर टाइम आना चाहिए क्योंकि सिरी तक तो आ सकता है, लेकिन पाए पे जाने के लिए 2 महीने का टाइम होता है। अच्छा चाचू, आपसे एक सवाल था कि आगे क्योंकि सर्दियाँ बढ़ती जा रही हैं, बर्फ़ आ रही है, बर्फ़बारी भी होती है, तो ऐसा भी एक टाइम आएगा कि सीरी का रास्ता भी बंद हो जाएगा? हाँ, इस तरह होगा ना, ये तकरीबन अगर अभी भी 2-4 फुट अगर बर्फ़ हो जाती है अच्छा तो फिर गाड़ी नहीं आ सकती है, तो बर्फ़ ऑलरेडी अवेलेबल शुक्रान में हो जाएगी, लोगों को ऊपर से मना कर दिया जाएगा सिरी से। हाइकिंग करके भी नहीं आ सकते, हाइकिंग करके भी नहीं आ सकता, शुक्रान तक पे आपको खतरा होता है, इजाज़त दरख्त मिलेगी टूटते सिर्फ। हैं, अच्छा, हवा होती है, सिस्टम होता है। ठीक हो गया जी, शुक्रिया, थैंक यू सो मच। वेलकम। जी यहाँ पे आपको बहुत ही खूबसूरत चीज़ दिखाने लगा हूँ। ये देखें जी, ट्यूब्स पड़ी हुई हैं यहाँ पे, और यहाँ पे प्रॉपर जो है रास्ता बनाया हुआ है स्लाइडिंग का, और वो आपको सामने नज़र आ रही है, वो सारी जो है झील है, सिरी झील नाम है इसका, बिल्कुल फ्रोज़न है वो। अब यहाँ से जो है हम इस ट्यूब पे बैठ के जाएंगे उधर, और देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस रहता है भाई। अच्छा जी, ये देखें, ओ भाई साहब, ओ भाई बहुत ही ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है कोई भाई। ये देखें माशाल्लाह, ये तो आधे रास्ते पे रुक गई है, यहाँ पे जो है ये स्लाइड रुक गई है। ये भाई आ रहे हैं यार, कोई क्या रुक गई है वो ये खींच रहे हैं जबरदस्त काम हो गया यार। यहाँ पे जो है एक नीचे से धक्का देंगे आप मुझे, और ये देखें भाई मुझे धक्का दे रहे हैं, और मैं जो है यहाँ तक पहुँच गया हूँ। खैर फुल नीचे तक तो नहीं आया हूँ, लेकिन बड़ा मज़ा आया भाई। वहाँ से जो है बर्फ़ जो है ना मेरी आंखों में पड़ रही थी, आपने देखा होगा वीडियो में, आंखों पे जो है बर्फ़ पड़ रही थी, बड़ा ज़बरदस्त, बहुत मज़ा आया भाई माशाल्लाह। ये जी हम जी अब लेक पहुँच गए हैं, लेक भी आपको दिखाते हैं, बिल्कुल देखें बिल्कुल जमी हुई है। देखें जी खुदा अभी आ रहे हैं, वो भी पूरा नहीं आया, वो मेरे ख्याल से जो है यहाँ पे थोड़ी सी और बर्फ़ डालनी थी इन्होंने ताकि आगे जा सकता। यहाँ तक आया, खुदैमा भी लेक तक पहुँच गया फाइनली जी। अभी आप लोगों को जो है हम दिखाते हैं यहाँ पे लेक। ये इस टाइम मैं लेक के ऊपर खड़ा हूँ, और ये देखें आप, वो ये अभी इसके अंदर है, पता नहीं कितना डीप होगा ये, इसको जो है कोई चीज़ डाल के देखेंगे। ये अब मैं बिल्कुल जो है झील के ऊपर चल रहा हूँ, आपको मैं दिखाऊं तो बिल्कुल ही जो नीचे झील बिल्कुल जमी हुई है भाई, बिल्कुल फ्रोजन है, ये सारी जो है ना बर्फ़ से कवर है। उसको देखें मस्तियाँ कर रहे हैं माशाल्लाह।
अच्छा जी, यहाँ से जो है अभी हम लोग नीचे जाने लगे हैं। ये बहुत लंबी स्लाइड है, बहुत बड़ा रिस्क है, यहाँ से जाते हैं स्लिप वगैरह ना हो जो। ये फिर से आ गया जी, इसने फिर से दोबारा से स्लाइड मारनी है। बिस्मिल्लाह करते हैं जी। सोचना हूँ मैंने तो पीछे बैग भी पहना हुआ है। ओ भाई ओ भाई मैंने जो है पूरी माउंटेन जस्ट इन अ फ्यू सेकंड क्रॉस कर ली भाई। ये देखो, ओ भाई साहब, ओ भाई मेरा हाथ टोटली फ्रीज हो गया। माशाल्लाह बड़ा मजा आया यार। वो देखें, ये भी आ रहा है, ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें, इसकी ब्रेक नहीं। ओ भाई साहब, ये बहुत रिस्की काम है भाई। ये तो हमने बस एक रिस्क ले लिया, लेकिन आप अगर आए तो आप ये काम ना करना हमें देख के। चलें जी, यहाँ पे मैं अपना ब्लॉग एंड करता हूँ। सीरी पाए आपको मैंने सारा दिखा दिया है, सॉरी सीरी दिखाई है, पाए तो नहीं जा सकते हैं। खैर अभी मैं तो जा सकता हूँ, लेकिन इन लोगों ने मना किया, सेफ़ नहीं है, तो मैं नहीं जाऊँगा। यहाँ पे अभी काले बादल भी आ रहे हैं, तो मुझे जो है जल्दी नीचे जाना चाहिए, क्योंकि रास्ते में अगर बारिश हो जाती है या स्नो हो जाती है तो हमें जो है थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। और हमारा भी प्लान है कि वापसी जो है यहाँ से नीचे जाएंगे और यहीं से जो है इंशाल्लाह पिंडी के लिए निकल जाएंगे। यहाँ पे जो है हमारा टूर ख़त्म हो जाएगा, 2 दिन का था बस। और पीछे आप मेरे माउंटेन्स देख सकते हैं, माशाल्लाह कितनी खूबसूरत माउंटेन्स हैं। अब यहाँ पे फ़िलहाल कहीं पे बैठते हैं, थोड़ी बहुत पिक्चर्स लेते हैं और खाते हैं कुछ। उसके बाद 10-15 मिनट 20 मिनट के बाद जो है इंशाल्लाह हम लोग वापसी की रवानगी कर रहे हैं। तो मुझे यहाँ पे आप लोग इजाज़त देंगे, मैं जाता हूँ। मिलते हैं जी इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।